शांत नदी के किनारे पुलक और अबीर की खुशी भरी हंसी खुले आसमान के नीचे खेलते समय हवा में भर जाती है। चंचल मिजाज बदल जाता है क्योंकि एक प्रतिस्पर्धा भड़क उठती है जो एक गर्मागर्म बहस में बदल जाती है, जो धूप वाले दिन को काला कर देती है। गुस्से में आकर अबीर के धक्के से पुलक जमीन पर गिर जाता है। पुलक धीरे धीरे उठता है, घायल लेकिन शांत। उसकी आंखों के पीछे एक तूफान उमड़ रहा है। जानबूझकर किए गए आंदोलनों के साथ पुलक घुटने टेकता है और रेत में एक संदेश लिखता है, आज मेरे दोस्त ने मुझे चोट पहुंचाई। अबीर पुलक के मौन संदेश से अभिभूत है, जो किसी भी चिल्लाहट से तेज गूंजता है। एक शांत नदी के किनारे पुलक और अबीर एक दूसरे के बगल में टहलते हैं, आने वाले खतरे से अनजान। एक अचानक गलत कदम से आबिर का पैर फिसल जाता है, जिससे वह निर्दयी नदी में गिर जाता है। जैसे ही धारा उसे जकड़ लेती है, अबीर संघर्ष करता है। उसकी मदद के लिए चीखें नदी की दहाड़ से दब जाती हैं। निस्वार्थ बहादुरी के कार्य में पुलक उफनते पानी में कूद जाता है, जो अपने दोस्त को नदी के चंगुल से बचाने के लिए दृढ़ है। कांपते और आंसुओं से भरे हुए अबीर की मौन कृतज्ञता बहुत कुछ कहती है, क्योंकि वह एक पत्थर को पकड़ता है, पृथ्वी पर एक संदेश उकेरता है। पत्थर पर उकेरी गई दोस्ती की एक स्थायी वसीयत, एक बंधन का प्रतीक जो नदी की चुनौती से परखा और मजबूत हुआ। सूर्य की सुनहरी आलिंगन में नहाया हुआ पुलक की भौहें उत्सुकता से तन जाती हैं, क्योंकि वह अबीर की ओर मुड़ता है। पुलक नरम रेत की ओर इशारा करता है, फिर एक दृढ़ पत्थर की ओर। उसका अनकहा सवाल हवा में लटका हुआ है, तुमने रेत पर दर्द और पत्थर पर बचाने के बारे में क्यों लिखा? पुलक ने पूछा। उसकी आवाज शांत हवा में गूंज रही थी। अबीर ने जवाब दिया, क्योंकि बुरी बातें हवा में उड़ जानी चाहिए, इसीलिए मैंने उन्हें रेत पर लिखा। और अच्छी बातों को हमेशा याद रखना चाहिए, इसीलिए मैंने उन्हें पत्थर पर उकेरा। पुलक का चेहरा नई समझ से चमक उठता है। तो हमारी दोस्ती भी पत्थर जितनी मजबूत रहे।